हेलो फ्रेंड, एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आपको कुछ इस तरह का फोटो एडिटिंग ट्यूटोरियल के बारे में सिखाने वाला हूँ। फ्रेंड, तो वीडियो शुरू से लेके अंत तक जरूर देखना, क्योंकि आज का जो ट्यूटोरियल होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो वीडियो शुरू से लेके अंत तक जरूर देखना फ्रेंड। तो फ्रेंड, आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आईडी की। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूले। तो फ्रेंड, चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो।